हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे टस्क्यू एक्स सायरप की। टस्क्यू एक्स सायरप एक एक्सपेक्टोरेंट और म्यूकोलाइटिक सायरप है जो ख़ास तौर पर बलगमी खांसी, प्रोडक्टिव कफ के लिए प्रयोग किया जाता है। ये सिरप बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है। दोस्तों, ये बलगम वाली खांसी, छाती में जमाव, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस में राहत देता है और ये सायरप सांस फूलने की समस्याओं में भी काम आता है। दोस्तों, इसे आप डॉक्टर की सलाह अनुसार उपयोग में ले सकते हैं। ये किसी भी केमिस्ट पर आपको आसानी से मिल जाएगा, मगर मिलेगा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे। धन्यवाद।